नमस्कार दोस्तों, घरेलू नुस्खे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोग हमारे चैनल को आज सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि आजकल के मौसम में कई परिवर्तन हो रहे हैं और कुछ ही दिनों में सर्दियों का मौसम भी आ जाएगा। बता दें कि ऐसे बदलते मौसम में लोगों को सर्दी, जुकाम और खांसी की समस्या बहुत ही जल्द हो जाती है और ये बहुत ही आम बात है। ऐसा आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता के कमज़ोर होने और आपके खान पान के कारण हो जाता है और इसी समस्या का हल आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए जान लेते हैं सर्दी, जुकाम और खांसी ठीक करने का आसान उपाय। 1. हल्दी दूध। हल्दी दूध सर्दी, जुकाम, खांसी को ठीक करने का सबसे आसान और कारगर उपाय है। इसके सेवन से आपके शरीर में कई पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाती है, जिससे आप सर्दी, जुकाम, खांसी जैसी समस्या से निजात पा जाते हैं। 2. अनार का रस। अगर आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है तो आप अनार के रस को गर्म करके पिएं। इससे आपकी खांसी मिनटों में गायब हो जाएगी। 2. काली मिर्च। खांसी की सबसे ज़्यादा कारगर दवा काली मिर्च को माना गया है। अगर आप काली मिर्च के 2 दानों को मुंह में डालते हैं तो आपकी खांसी बहुत ही जल्द ठीक हो जाएगी।